कि राजदेव इलेक्ट्रॉनिक्स ब्लॉग था दोस्तों, वो हमारा जो है डिलीट हो गया है। तो दोस्तों आप जो है हमारा ये राजदेव इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोजेक्ट है, तो दोस्तों आप लोग इस पर सपोर्ट कर सकते हैं। और दोस्तों वो हमारा चैनल मोनेटाइज भी हो गया था। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आज मैं आप लोगों से जो है आप लोगों को जो 7297 आप लोग देख सकते हैं 7297 एसटी के 7297 और स्टूडियो एम्पलीफायर है, जो कि दोस्तों ये 24 वोल्ट से चलता है। कई दफ़ा ऐसा होता है जो ट्रक वगैरह होती हैं, जो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होती हैं दोस्तों, उसमें 12 वोल्ट नहीं होता है, तो उसमें 24 वोल्ट होता है। तो दोस्तों उसके लिए जो है हम कैसे एम्पलीफायर बनाएं, जो कि आप लोग जो है उसके लिए मैं आप लोगों को लिए फिर बताता हूं आप कैसे बना सकते। क्योंकि दोस्तों मेरे पास एक कमेंट आया हुआ था कि मैं जो है मेरे पास ट्रक है और मैं उसके लिए जो है एम्पलीफायर जो है ख़रीदना चाहता हूं, पर मुझे मिल नहीं रहा है, और आप बताइए कि कोई किसी आईसी में बन सकता है। तो दोस्तों आज मैं इसी लिए वीडियो लेकर आया हूँ, जो कि आप 24 वोल्ट से आप इसको चला सकते हैं। इस आईसी को आप 24 वोल्ट में चलाएंगे और जो है इसमें आप 12 इंच तक का कॉलम आराम से चला सकते हैं, और बहुत अच्छा इसका आउटपुट है और साउंड बहुत अच्छा इसका निकलता है दोस्तों। और आप लोग इसका बोर्ड देख सकते हैं, ये इसका बोर्ड है दोस्तों। बोर्ड बहुत छोटा है पर काम बहुत हाई क्वालिटी का है, इसका आउटपुट बहुत हाई क्वालिटी है दोस्तों। और इसी तरीके से अभी मैं इसका वायरिंग करूंगा और उसके बाद आप लोग को दिखाऊंगा कि आप लोग कैसे कर सकते हैं इसकी वायरिंग, और अपने जो है कि जितने भी बड़ी गाड़ी हैं उसमें आप इसको ईजिली यूज कर सकते हैं बहुत ही पावरफुल तरीके से दोस्तों। अभी मैं इसको चेसी पे नहीं वायरिंग करके दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों चेसी वाला सिस्टम इस तरीके से आप देख सकते हैं, इस तरीके से इसके चेसी में वायरिंग होता है इस तरीके से। और मैं आज बिना चेसी का वायरिंग करके दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों आप इजीली आप लोग घर पे बना सकते हैं, किसी भी जो है किसी बॉक्स में बना सकते हैं, किसी भी तरीके से आप किसी डब्बे में आप इसको बना सकते हैं। तो दोस्तों इसमें मैं क्या क्या लगाऊंगा उसको दिखाता हूं। अब पहला चीज़ तो आप लोग देख चुके हैं कि जो है आप लोग जो है ये बोर्ड है। और दोस्तों एक चीज़ और आप लोग से कहना चाहता हूं, आप लोग इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाती है, बट दोस्तों हमने कोशिश करता हूं कि आपको एकदम रियल कंटेंट जो है आप लोग के लिए बनाऊँ, रियल चीज़ आपको बताऊँ दोस्तों। पहला चीज़ तो ये बोर्ड है दोस्तों। दूसरा दोस्तों ये जो कि इसको हम जो है USB मॉड्यूल बोलते हैं, जो कि दोस्तों बहुत पावरफुल है। आज इसको मैं इसमें लगाऊंगा दोस्तों। दूसरा चीज़ दोस्तों इसमें 3 जो है दोस्तों ये 3 पोटेंशियल मीटर लगाऊंगा, जो कि 100 के है, आप लोग देख सकते हैं 1 2 और 3 दोस्तों। एक वॉल्यूम पे लगा दूंगा और एक बास पे लगा दूंगा, एक ट्रेबल पे लगा दूंगा। इसी तरीके से दोस्तों हम इसमें 3 पोटेंशियल मीटर लगाऊंगा। और दोस्तों इसमें जो है सप्लाई देने के लिए जो है दोस्तों ये 7812 है, जो एक ट्रांजिस्टर है जो मैं आप लोग को दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये 7812 है, देखिए दोस्तों। 1 मिनट मैं देखता हूँ ये दिख जाता है कि नहीं दोस्तों। देखिए दोस्तों ये 7812 ट्रांजिस्टर है, और इस तरफ जो लगा है दोस्तों ये 7805 है, जो 7805, जिससे क्या है कि दोस्तों इससे आपका कार्ड ऑपरेट होगा, और इससे जो है 24 वोल्ट से 12 वोल्ट इसमें जो है सिग्नल को मतलब वोल्टेज को रेगुलेट कर दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ 24 वोल्ट लगाएंगे तो यहाँ 12 वोल्ट निकलेगा, 12 वोल्ट से फिर दोस्तों 7805 लगा हुआ है तो वो 5 वोल्ट कन्वर्ट कर देगा। तो दोस्तों इस तरीके से एक ट्रांजिस्टर लगाएंगे, और हम अभी इसको पहले बताते हैं इसके बाद क्या लगाएंगे। और दोस्तों ये देख सकते हैं कि इसमें जो है 4K7 रेजिस्टेंस है और 472 PF ये लगाएंगे, जो कि ये बास पे लगेगा, बास जो है कंट्रोल करने के लिए। और ये इसी तरीके से 2 लगाएंगे, क्योंकि ये स्टूडियो में है तो दोस्तों 2 लगाना पड़ेगा। और इसी तरीके से हम इसमें 2 PF लगाएंगे, ये 2 104 PF लगाएंगे, आप लोग देख सकते हैं ये 104 PF है दोस्तों, ये 104 PF है। इस तरीके से दोस्तों और कुछ थोड़े बहुत वायर लगाएंगे, जो कि हमें चलाने के लिए इसको वायर की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों अब हम इसको शुरू करते हैं और उसके बाद हम आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों हमें जो है बास के लिए कनेक्शन करने के लिए जो है इस तरीके से हमें ज्वाइंट कर लेना है। देखिए दोस्तों एक हमने इस तरीके से ज्वाइंट कर लिया, अब हमें दूसरा भी इस तरीके से ज्वाइंट करना है दोस्तों। देखिए दोस्तों इस तरीके से हमें दूसरा भी ज्वाइंट करना है।
करते हैं। देखिए दोस्तों, इसको हम देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको बना लेना है। अब दोस्तों क्या हो जाएगा कि ये बास हो जाएगा और ये ट्रेबल हो जाएगा। और ट्रेबल का जो है दोस्तों ये ग्राउंड है, ट्रेबल का ये ग्राउंड है। इसको हम ट्रेबल का ग्राउंड इसको हमें करना पड़ेगा प्रॉपर तरीके से, और तभी ये जो है इसमें ट्रेबल काम करेगा। अब हम इसको यहाँ पे न्यू शॉर्ट कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों इस तरीके से अब हमें क्या करना है, इसमें से 2 कनेक्शन निकाल लेना है, 3 कनेक्शन निकालना है। अब हम 3 निकाल के आप लोग को दिखाते हैं। एकदम बहुत आसानी से आप लोग को बता रहे हैं दोस्तों। अगर आप वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। दोस्तों अगर कुछ डाउट भी हो तो आप उसके लिए बेझिझक आप पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा आप लोग को प्रॉपर तरीके से रिप्लाई करने का। देखिए दोस्तों, इसको हमें इस पिन पे लगा लेना है, जो कि जो है 104 pf के जो है अंदर जो है ऑडियो जो है इनपुट जो होता है इधर से दोस्तों। अब ये इस तरीके से हमें इसको लगा लेना है। अब हमें यहाँ पे एक ओ लगाना है, जो कि दोस्तों तो जो लेफ़्ट राइट के लिए तार वायर जाएगा, इसको इसके लिए भी हम तार निकाल लेंगे दोस्तों। ये बीच वाला ग्राउंड होता है और ये जो है लेफ़्ट और राइट के लिए है दोस्तों, जो RL होता है लेफ़्ट और राइट का। पहले हम क्या करते हैं, पहले हम इन दोनों पे वायर लगा लेते हैं इस तरीके से दोस्तों। एकदम आसानी से आप लोग को बता रहा हूँ, कहीं भी आप जो है भूलेंगे नहीं, आसानी से आप लोग कर सकते हैं। अब इसको हमें क्या करना है, थोड़ा सा वायर को जो है छील लेना है और इसको यहाँ पे लगा देना है। अब दोस्तों हमारा ये काम हो गया, जो कि हमारा बास टेबल का काम हो गया। अब हमें क्या करना है दोस्तों, ये जो है वॉल्यूम है, वॉल्यूम का पहला हमारा ये वाला ग्राउंड है, जो ये ग्राउंड है, ये आउटपुट है, ये इनपुट है। तो दोस्तों इसको इस तरीके से मोड़ देना है ऐसे, और इसको हमें सोल्डिंग कर देना है पहले, क्योंकि दोस्तों इसमें हमें ग्राउंड को प्रॉपर देखना है। अब इसको सोल्ड कर दिया। अब दोस्तों क्या करेंगे, हम इस पे इनपुट के लिए 2 तार निकालेंगे, एक लेफ़्ट चैनल का, एक राइट चैनल का। देखिए दोस्तों, एक यहाँ पे लगाएंगे और एक जो है यहाँ पे लगाएंगे दोस्तों, यहाँ पे लगाएंगे, इसको लगा दिए। और दोस्तों ये हमारा ग्राउंड हो गया, ये हमारा ग्राउंड हो गया। अब दोस्तों हमें क्या करना है, हमें ये जो हम निकाल रखे हैं, जो इनपुट हो रहा है ऑडियो वाला, अब इसको हम छोटा कर लेंगे थोड़ा सा, और उसके बाद दोस्तों आप लोग को दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, इसको हमें क्या करना है, इसके सेकंड ऑडियो पर जो इनपुट होता है हमें इस पे दे देना है। एक यहाँ देना है और एक यहाँ देना है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद इसको ग्राउंड कर देना है, ये हम ग्राउंड कर दिए दोस्तों। वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगती है तो दोस्तों इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना। देखिए दोस्तों इस तरीके से हम इसको सेटिंग कर लेंगे दोस्तों। ये वॉल्यूम हो गया हमारा, ये जो है बास हो गया, यह ट्रेबल हो गया दोस्तों। ये बास हो गया, या ट्रेबल हो गया। तो अब दोस्तों हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है, इस बोर्ड पे कनेक्शन करना है दोस्तों, जो इनपुट के लिए है साहब। ये देखिए दोस्तों, ये इनपुट है। अब इसको हमने फटाफट इसको, ये इनपुट जो है आउटपुट है, आउटपुट जो ऑडियो की आउटपुट होती है। देखिए दोस्तों, ये एक हो गया, एक चैनल का हो गया, और ये एक चैनल का हो गया, लेफ़्ट और राइट का हो गया दोस्तों, लेफ़्ट और राइट का हो गया। अब दोस्तों अब इसमें हमें क्या करना है, अब इसमें स्पीकर का वायर निकालना है। देखिए दोस्तों, एक इस पिन से निकलेगा स्पीकर का, एक इस पिन से निकलेगा, यहाँ 24 वोल्ट है। तो दोस्तों हम फटाफट क्या करते हैं कि स्पीकर का वायर निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने स्पीकर का वायर निकाल लिया, एक राइट चैनल का, एक लेफ़्ट चैनल का, एक राइट चैनल का। ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है, जो 1000 UF जो है 25 वोल्ट का, यहाँ से ये निकलेगा। क्योंकि दोस्तों 1000 UF लगा है इसलिए, जो कि इसके लिए बास जो है कुछ ज़्यादा ही होता है इसमें दोस्तों। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से 2 वायर निकालेंगे। अभी आप लोग देखिए दोस्तों, यहाँ से हम ग्राउंड कर लेंगे, और ये हमारा 24 वोल्ट है।
अब ये आप लोग को हम दिखा देते हैं। ये 24 वोल्ट है, ये ग्राउंड है। और इसी तरीके से अब हम क्या करेंगे कि जो है दोस्तों, हम पहले 1 मिनट यहाँ पे थोड़ी सी बड़ी तार लगाते हैं वायर, क्योंकि वायर छोटी थी तो दोस्तों थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो दोस्तों यहाँ से हम एक वायर निकाल लेंगे। ट्रांजिस्टर को हम बनाएंगे पहले। ट्रांजिस्टर को देखिए दोस्तों, ये 24 वोल्ट के लिए है और दोस्तों ये हमारा 5 वोल्ट के लिए है। इस तरीके से ऐसे मोड़ लेना है और दोस्तों इसको जो है इस तरीके से जो है एक में ऐसे इसको मोड़ देना है इस तरीके से, और इसको भी इस तरीके से इसमें मोड़ देना है। इससे क्या है कि दोस्तों जो है इसको मोड़ देना है और इसको थोड़ा सा कटिंग कर लेना है। अभी मैं आप लोग को दिखाता हूँ। इस तरीके से कटिंग कर लेना है, इस तरीके से कटिंग कर लेना है। अब हमें क्या करना है कि इसको सोल्डिंग कर देना है। आपको बहुत ध्यान से देखना है दोस्तों, क्योंकि इसमें एक चीज़ और ध्यान देना है, जो 7805 है इसको इस तरफ बाहर होना चाहिए। और अब हम क्या करेंगे, अब एक हम यहाँ पे कनेक्शन देंगे। यहाँ पे हम वो डायोड लगाएंगे। देखिए दोस्तों, ये 5400 वाट डायोड है, इसको हम लगाएंगे इस जगह पे, क्योंकि दोस्तों हमें इस पर सप्लाई देना है। देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें इस पर लगा लेना है। 1 मिनट दोस्तों, थोड़ा सा शोल्डर जो है गिर गया था, इससे क्या है कि अब देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे लगा दिया। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे 24 वोल्ट के लिए वायर लगाएंगे हम। अब देखिए दोस्तों, ये 24 वोल्ट के लिए वायर है, हम इसको लगा देते हैं धड़ से। 24 वोल्ट के लिए वायर हम निकाल लेते हैं इसमें से। देखिए दोस्तों, ये हम 24 वोल्ट के लिए वायर निकाल लिए। और दोस्तों अब हम क्या करेंगे, एक ग्राउंड और निकालेंगे इसमें से, जो कि हम 24 वोल्ट के लिए लगाएंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे निकाल लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं, ये दोस्तों हमारा 24 वोल्ट के लिए हो गया। अब हमें क्या करना है, देखिए दोस्तों मैंने इसमें फुसफुस लगा दिया है और ये 78 बार ट्रांजिस्टर लगा दिया है, और ये जो है वॉल्यूम है, बास टेबल है, और इसी तरीके से मैंने 2 स्पीकर लगा रखा है। और मैं अभी इसको चला के और दिखाऊंगा आप लोगों को दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने ब्लूटूथ कनेक्ट कर लिया है। अब मैं इसको चलाता हूँ, आप लोग देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, तो इसी तरीके से आप लोग बना सकते हैं। और इसका दोस्तों आप लोग इसी तरीके से बना सकते हैं। और दोस्तों ये 24 वोल्ट से ऑपरेट है, और मैं आप लोगों को वोल्टेज भी चेक करा देता हूं। 1 मिनट दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, हम इसमें वोल्टेज चेक करते हैं कितने वोल्ट आ रहे हैं यहाँ पे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये 24 वोल्ट से ऑपरेट है। और दोस्तों ये यहाँ पे 12 वोल्ट आ रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे 12 वोल्ट है, और दोस्तों यहाँ पे 5 वोल्ट है। तो इस तरीके से दोस्तों हमने बनाया है, बहुत पावरफुल। और आप इस पर ट्रक वगैरह जो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होती हैं जो 24 वोल्ट से ऑपरेट होती हैं, इसमें आप इसको लगा के चला सकते हैं। और दोस्तों अगर कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको प्रॉपर तरीके से रिप्लाई करूँगा।